ऐसे पक्षी जिनकी आवाजें सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो अभी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आप अपनी मॉम से प्यार करते हो। नंबर 1, पीहा। इस पंछी की आवाज किसी इमरजेंसी सायरन्स के जैसी लगती है। नंबर 2, ब्लैक कॉलर स्टारलिंग। इस पक्षी की आवाज सुनने पर ऐसा लगेगा जैसे कोई छोटा बच्चा जोर जोर से रो रहा हो। नंबर 3, सुबेल। ये एक ऐसा पंछी है जिसकी आवाज किसी मशीन गन की तरह तेज और रुक रुक कर आती है।